आप फिजियोकेयर हिजामा सेंटर में आज सेकेंड टाइम आए हैं। आपको यहाँ का ट्रीटमेंट हमारा कैसा लगा, ये बताइए। सर बहुत ही परफेक्शनिस्ट पाया मैंने आपको एक्सपर्टीज के एतबार से। जी। आप जिस तरह से जो डिवाइसेस का इस्तेमाल करते हैं हिजामा के लिए, वो स्टेट ऑफ द आर्ट एमिनिटीज से भरपूर है और मॉडर्न डिवाइसेस हैं, सर्टिफाइड डिवाइसेस हैं। हाइजीनिकली आप हिजामा करते हैं, बहुत ही आसानी के साथ बगैर किसी पेन के हिजामा हो जाता है और बहुत ही फायदा होता है। थैंक यू सर।